गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। तो लास्ट डे हमने वोवल यू साउंड हमने सीखा, तो उसकी एक्सरसाइज करते हैं अब। तो सामने है पी यू पी पप एंड सी यू बी कब। पप यानी कि बिल्ला और सी यू बी कब यानी कि शेर हो गया या फॉक्स हो गया, लोमड़ी हो गई। इन सब के बच्चों को हम कब बुलाते हैं, ठीक है। In the month of June, June, a pup pup and a cub cub go to fair in a bus bus। तो जून के महीने में पप यानी कि पिल्ला और कब यानी कि शेर का बच्चा यहाँ पे बोला गया है। दोनों घूमने गए हैं बस में। कहाँ पर गए हैं? फेयर। फेयर यानी कि मेले में। They run in the sun. They have fun. They eat bun and nuts. They sing a song only in tune. तो जब वो फेयर में गए, मेले में गए, तो उन्होंने बहुत सारी मस्ती करी वहाँ पे, फन किया और बन खाए और नट्स खाए वहाँ पे, और एक साथ मिलकर उन्होंने गाना गाया, ठीक है। ट्यून में उन्होंने गाना गाया। They sit on a rug, drink tea from mugs। और दोनों मैट के ऊपर बैठ गए और दोनों ने चाय ली। किसके अंदर चाय ली? मग के अंदर, यानी ठीक है, मग के अंदर उन्होंने चाय पी। आप सामने पिक्चर में देख सकते हो, एक शेर का बच्चा है और एक पिल्ला है। अब दोनों मिलकर मस्ती कर रहे हैं, फन कर रहे हैं और चाय पी रहे हैं। MONTH month, FAIR fair, SING sing, SONG song, DRINK drink। अगला है PUP पप, CUB कब, BUS बस, RUN रन, FUN फन, RUG रग, THE द, GO गो, TO टू, THEY डे, SIT sit, FROM from। अब हमने सभी वोवल्स हमने सीख लिए। कौन कौन से वोवल्स थे हमारे पास? A, E, I, O, U, है ना। एक बार मेरे साथ बोलो दोबारा, A, E, I, O, U। ये सभी क्या है? हमारे वोवल्स है। ये हमने सीख लिए सभी। अब एक छोटी सी राइम दे रखी है, इसको रीड करते हैं। A is my name, two sounds I make, short A in BAG bag, long A in CAKE cake। तो सबसे पहले हमने क्या सीखा? A वोवल साउंड। अब पहले हमने शॉर्ट A पढ़ा था जिसमें BAG बैग था, और लॉन्ग में CAKE केक। अब A के बाद क्या है? E is my name, two sounds I make, short E in hand, HEN hand, long E in LEAF leaf। A के बाद हमने E पढ़ा। E में हमने दो हिस्से में पढ़ा। पहला शॉर्ट यानी कि छोटे छोटे वर्ड्स, जैसे कि HEN हैंड, और लॉन्ग में LEAF लीफ। सामने पिक्चर भी बनी हुई है इसकी। अगला है आई
is my name. Two sounds I make. Short I in FIG, fig. Long I in BIKE, bike. तो उसके बाद हमने आई सीखा. आई दो साउंड से बना हुआ है. पहला है शॉर्ट साउंड आई, वो है FIG, फिग. फिर लॉन्ग में हमने पढ़ा BIKE, बाइक. अब ए हो गया, ई हो गया, आई हो गया, उसके बाद है ओ. ओ इज माई नेम. टू साउंड्स आई मेक. शॉर्ट ओ इन POT, पॉट. लॉन्ग ओ इन ROSE, रोज. ओ क्या है? ओ भी दो साउंड से बना हुआ है. एक है POT, पॉट. दूसरा है ROSE, रोज. ठीक है. पोट वाला छोटा वर्ड था, छोटे साउंड वाले, और बड़ी साउंड वाला कौन सा था? ROSE, रोज. और लास्ट है यू इज माई नेम. टू साउंड्स आई मेक. शॉर्ट यू इन कप. लॉन्ग यू इन क्यूब. अब यहाँ भी यू है, यहाँ भी यू है. कप ये रहा और क्यूब ये रहा. अब लास्ट में क्या? ए हो गया, ई हो गया, आई हो गया, ओ हो गया, और लास्ट में क्या बचा? यू. अब यू भी दो साउंड से बना हुआ है. पहला साउंड है CUP, कप. इनकी साउंड छोटी होती हैं. और बड़ी साउंड कौन से के? CUBE, क्यूब. साउंड ऑफ डबल ई. यहाँ पे दो ई वाले साउंड्स आएंगे, इनको सीखेंगे आज. पहला है BEE, बी. JEEP, जीप. DEER, डियर. SEE, इन सब के पीछे डबल ई लगा हुआ है. SEEC, FEE, फी. TREE, ट्री. FREE, फ्री. KNEE, नी. अब इनके पीछे EEP लगा हुआ है. SEEP, सीप. DEEP, डीप. HEEP, हीप. KEEP, कीप. BEEP, बीप. अब इनके पीछे एक डबल ई और टी लगा हुआ है. BEET, बीट. MEET, मीट. FLEET, फ्लीट. GREET, ग्रीट. अब इनके पीछे EEL लगा हुआ है. FEEL, फील. HEEL, हील. PEEL, पील. KEEL, कील. REEL, रील. अब इसी एक्सरसाइज करते हैं. ये सामने क्या बना हुआ है? ट्री. ट्री यानी कि पेड़. TREE, ट्री. ये क्या है? ट्री. THREE, ट्री. अगला है क्वीन. QUEEN, क्वीन. क्वीन यानी कि रानी. ठीक है, इसको बुक में कीजिए. अगला है साउंड ऑफ डबल ओ. अब पहले डबल ई लगा हुआ था, अब डबल ओ लगा हुआ है. लुक एट द पिक्चर्स एंड रीड देयर नेम्स. पिक्चर्स को हमें देखना है, उसके नाम हमें पढ़ने हैं. BOOK, बुक. ROOM, रूम. SCHOOL, स्कूल. अब इन सब के पीछे डबल ओ के लगा हुआ है. HOOK, हुक. LOOK, लुक. TOOK, टुक. NOOK, नुक, नुक. BROOK, ब्रुक. अब यहाँ पे लगा हुआ है OOM. BOOM, बूम. DOOM, डूम. MOON, मून. NOON, नून. BLOOM, ब्लूम.
अब यहाँ पे डबल ओ एल लगा हुआ है सबके पीछे। पहला है सी डबल ओ एल कूल, एफ डबल ओ एल फूल, पी डबल ओ एल पूल, टी डबल ओ एल टूल, एस टी डबल ओ एल स्टूल। अब इन सबके पीछे एक डबल ओ डी लगा हुआ है। एफ डबल ओ डी फूड, एच डबल ओ डी हुड, जी डबल ओ डी गुड, डब्लू डबल ओ डी वुड, एम डबल ओ डी मूड मूड। अब इसको करते हैं लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट देयर नेम। हमें पिक्चर्स की तरफ देखना है और उनके नाम लिखने हैं। सबसे पहले पिक्चर में बना हुआ है वूल, डब्लू ओ ओ एल, ठीक है। और हम विंटर्स में वूल के कपड़े पहनते हैं, वुलन के कपड़े पहन के हम कि गर्म होते हैं। अगला है मून, एम ओ ओ एन, और ये है झाड़ू, इसको बुलाते हैं ब्रूम, बी आर ओ ओ एम, ब्रूम, ठीक है। इसको बुक पे कीजिएगा। कल मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू।